to the Creta driver behind me. ढोल, bell, guitar and your wife. All these things in the world, but तुझे सिर्फ हॉर्न बजाना आता है? अरे मेरे गोलमाल के परेश रावल, जब सिग्नल पे लाइट लाल है तो गाड़ी रुकेगी ही ना। अब तो रिक्शा वाला तो है नहीं जो कट मार के आगे निकलेगा, और मैं कोई मंत्री नहीं जो ऊपर लाल बत्ती लगाकर रेड लाइट उड़ा दूँ। हेंस एक रिक्वेस्ट है मेरी, बेवजह हॉर्न मत बजा और फालतू में ना अपनी माँ मत